भगवान सत्य है। अगर सत्य मार्ग में चलोगे तो सत्य का परिणाम आनंद है। थोड़े दिन आपको जरूर दुख लगेगा, लेकिन परिणाम बहुत आनंद में। अधर्माचरण करोगे, दुख मिलेगा, थोड़े दिन भले सुखी दिखाई देंगे, जब तक पुण्य चल रहा है कि कौन हमारा क्या बिगाड़ रहा है। और जिस दिन वर्तमान का पाप और पूर्व का पाप मिला, उस समय तुम्हारी धज्जियां उड़ जाएंगी, कर्म तुम्हारा सर्वनाश कर देगा।